अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम सैयद ग़ुलाम दस्तगीर। मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। आज का जो मैं टॉपिक लेके आया वो कफ्टल डी टैबलेट है। ये खांसी के लिए टैबलेट बहुत मुफीद है। अगर इसके फार्मूले की बात करें तो सोडियम एफ्लोराइडीन, क्लोरोफेनामिन और डेक्सामेथॉर्फिन इसके फार्मूले में शामिल है। और प्राइस की बात करें तो 55 रुपये का पता कॉस्ट करता है। शाज़ो कंपनी बनाती है, कि पाकिस्तानी कंपनी, बहुत अच्छी कंपनी है। तो खांसी के लिए टैबलेट बहुत मुफीद है। खुश्क खांसी में, गले में अगर आपको ख़राश हो रही है उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और सीने में जकड़न वगैरह में भी इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ास तौर पर उन अफराद के लिए जो सिरप अवॉइड करते हैं, सिरप नहीं पीते खांसी के लिए, तो एक खांसी की टैबलेट आप ले सकते हैं। और अगर इसकी डोज़ की बात करें तो 1 से 2 टैबलेट दिन में 3 टाइम ले सकते हैं। छोटे बच्चे जो 6 साल से ऊपर है वो 1 से 1 टैबलेट ले सकते हैं दिन में 2 टाइम। और अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो उसको इस्तेमाल करने से आपको गुनूदगी हो सकती है। इसकी वजह से आप ड्राइविंग या कोई भी मशीनी काम से परहेज़ करें। ये था आज का मेरा टॉपिक। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरा चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। अल्लाह ताला आपका हामिद और नासिर है।